तो हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? वीडियो में लास्ट तक बन रहा हो, काफी मजा आने वाला है। ये देखो भाई, चाउमीन खाया, उसके बाद ये मछली खा रहा है और ये भाई बर्फ है। ये लोग ज्यादातर चीजें खाते हैं जो केक का बना होता है, जो काफी प्यारा है भाई। देखो ये तितली जो भी केक का बना है। ये देखो भाई, ये सिरिंज से ये क्या खा रहा है भाई। ये लोग ज्यादातर केक की चीजें खाते हैं। वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो कमेंट में राधे राधे जरूर लिखना और बताना। इस तरह का वीडियो मैं लेकर आता हूँ। देखो भाई, ये टेलीफोन खा रहा है जो केक का बना है। देखो भाई कितने प्यारे लग रहे हैं। आप लोगों को कैसे लगे वीडियो? तारा खा रहा है, उसके बाद ये क्या है भाई।